आज हमारे मुर्गी फार्म पे चूजे 20 दिन के हो गए हैं, तो आज हम आपको अपने चूजों का रिजल्ट बताते हैं। तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आज हमारा पोल्ट्री फार्म बिजनेस करने का डे 20 होता है। हमारे मुर्गी फार्म पर 6000 चूजे आए थे। 6000 चूजों ने मिलकर हमारे 20 दिनों में 95 बोरी दाना खाया है। इसका मतलब हमारे एक चूजे ने 824 ग्राम दाना खाया है। 824 ग्राम दाना खाने के बाद हमारे चूजे का एवरेज वेट 650 ग्राम हुआ है। चलो अब हम आपको बताते हैं कि 20 दिनों में हमारे टोटल कितने चूजे मरे हैं। 20 दिनों में हमारे टोटल 182 चूजे मरे हैं। अगर किसी भाई को पोल्ट्री फार्म का बिजनेस सीखना है तो हमें फॉलो करके हमारे पास मैसेज करें।